फेसबुक वीडियो के साथ मैं हूं साकिब और रहमान। जैसा कि कल से हम आपको अपडेट कर रहे हैं कि नौशेरा ज़िला नौशेरा में जो है सैलाब की सूरत हाल, जिस तरह सवात में आप सबको ये भी इल्म है कि सवात में जो है सवात का आलाम बहरैन मदेन में सबसे ज़्यादा तबाही मचा दी है। डिप्टी कमिश्नर नौशेरा के मुताबिक ये कल से ऐलानात किए जा रहे थे कि बर वक्त आप जो है सामान निकालें, यहाँ से 4,10,000 क्यूसेक का रेला गुजरेगा जो कि सबसे बड़ा नुकसान करेगा। आप मेरे बैक साइड पर देख सकते हैं, ये उस्मानिया रेस्टोरेंट है। इनको कल ही जो है आगाह कर दिया गया था कि आप जो है यहाँ से सामान निकालें और यहाँ पर जो है सैलाब आए, जो कि रोड तक जीटी रोड के ऊपर जो है 3 से 4 फुट तक पानी खड़ा होने का खदशा है। जीटी रोड को जो है किसी भी वक्त राब्ता मुनक़ता हो सकता है, किसी भी वक्त उसको बंद किया जा सकता है। लेकिन बदकिस्मती से मैंने कई वीडियोस भी बनाई है और मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ कि वहीं से लोग अभी भी सामान निकाल रहे हैं। कई लोगों से हमारी ये बात हुई तो लोगों के मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि हम इसको मजाक समझ रहे थे। अगर आप लोग इसको मजाक से बच रहे थे या डिप्टी कमिश्नर या असिस्टेंट कमिश्नर मिस वजीर आपके घर खुद आकर दस्तक दे रहे हैं, वो आपको यही कह रहे हैं कि आप जो है यहीं से सामान निकालें, किसी हिफाजती जगह पर या किसी भी रिलीफ कैंप पर मुंतकिल हो जाए, तो वो आपकी सेफ्टी के लिए कह रहे थे। अभी अगर आप लोग सामान निकालें और अगर अभी आपको जो है ये नज़र आ रहा है कि पानी हमारे घरों तक आ गया है, तो मेरे ख्याल में आप लोगों की गलती है, हुकूमती लोगों की गलती नहीं है। आप लोगों को चाहिए कि किसी भी वक्त जो है आपको अगर हुकूमत ये बताए कि आप लोग शिफ्ट हो जाए, तो मेरे ख्याल में आप लोगों को शिफ्ट होना चाहिए। अभी भी ज़िलाई इंतज़ामिया और रेस्क्यू के रज़ाकार आपको यही बता रहे हैं कि हमारे पास 1 घंटा है और 1 घंटे का मतलब यही है कि आप लोग सामान निकालें। 1 घंटे के दौरान जो है ये पानी जो है आपने देख लिया, नौशेरा देख लिया, रिवरव्यू होटल देख लिया, कोरबा देख लिया। इस तरह की नौशेरा कला की अगर मैं बात करूँ, नौशेरा कला भी हमने आपको दिखा दिया है। और इसी तरह के पाकिस्तान डिग्री कॉलेज नौशेरा के जितने तमाम मेडिकल कॉलेज थे या कोई जो भी सरकारी कॉलेज था, तो वो सारे डूब चुके हैं। लिहाजा ज़िलाई इंतज़ामिया के साथ आप लोग ताउन करें और किसी भी वो अगर आपको बताते कि रिलीफ कैंप मुंतकिल हो जाए, वहाँ पे आपको पानी, खुराक, हर किस्म की सहूलियात दी जा रही है, तो मेरे ख्याल में आप लोगों को उस चीज़ को मानना चाहिए और मुंतकिल होना चाहिए।